दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते इंडिया न्यूज में। हम फिर आपके लिए उपस्थित है अपडेट एवं अलर्ट न्यूज में। दोस्तों हम बात कर रहे हैं 17 नवंबर के मौसम पूर्वानुमान की। कैसा रहेगा आपके यहाँ मौसम, कहाँ होगी बारिश, कहाँ रहेगा मौसम शुष्क व क्या हाल है चक्रवाती तूफान गजा की। तो ये जानते हैं संपूर्ण खबरों को विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा आपने अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, हम बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। दोस्तों 17 नवंबर का मौसम पूर्वानुमान। चक्रवात गज कमजोर होकर बना डीप डिप्रेशन, दिल्ली प्रदूषण से मिलेगी हल्की राहत। दोस्तों तमिलनाडु और केरल में अच्छी बारिश देने के बाद चक्रवात गज अब डिप्रेशन के रूप में कमजोर हो गया है और इस समय लक्षद्वीप के पास दक्षिण पूर्वी अरब सागर पर है और अनुमान है कि अब तमिलनाडु और केरल में बारिश कम हो जाएगी। हालांकि केरल में एक या दो जगह पर मध्यम बारिश हो सकती है। साथ ही तमिलनाडु, रायलसीमा और तटीय कर्नाटक पर हल्की बारिश का भी अनुमान है। दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में भी एक दो जगह पर हल्की बारिश होगी और इसके अलावा लक्षद्वीप पर वर्षा में बढ़ोतरी होने की संभावना है। एक अन्य चक्रवाती मौका क्षेत्र दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी पर है। यह सब आगे तमिलनाडु तट की ओर बढ़ेगा। मध्य भारत की बात करें तो एंटी साइक्लोन अब उत्तरी मध्य प्रदेश पर है और इसके कारण यहां पर शुष्क मौसम जारी रहेगा। साथ ही राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ पर उत्तर पश्चिम हवाएं बहेंगी। इसके कारण इन जगहों पर तापमान में कमी आने की संभावना है, यानी थोड़ी ठंड इन मध्य प्रदेश में, राजस्थान में बढ़ सकती है। उत्तर भारत की बात करें तो पश्चिमी विक्षोभ अब दूर जाता नजर आ रहा है, इसलिए जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड समेत संपूर्ण पहाड़ी क्षेत्रों में एक शुष्क मौसम बनता रहेगा, यानी कि तापमान में थोड़ी बढ़ोतरी होने वाली है, थोड़ी गर्मी बढ़ेगी। इसके अलावा उत्तर पश्चिम दिशा से आती हवाओं के कारण पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान में तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की कमी आएगी। इसके बाद यहाँ पर हवाएं फिर से हल्की होने के कारण तापमान में एक बार फिर से बढ़ोतरी हो सकती है और उत्तर पश्चिम हवाओं के कारण दिल्ली प्रदूषण से हल्की राहत मिल सकती है। दिल्ली वालों के लिए अच्छी खबर है, मौसम परिवर्तन हो रहा है और उनको थोड़ी हल्की राहत मिल सकती है मौसमी परिवर्तन के कारण। अब पूर्व और पूर्वोत्तर भारत की ओर बढ़े तो अरुणाचल प्रदेश और असम, मेघालय पर एक दो जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं है। वहीं बाकी के पूर्व और पूर्वोत्तर भारत पर शुष्क मौसम जारी रहेगा। हालांकि पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में रात के तापमान में कमी आने का अनुमान है। दोस्तों यह है संपूर्ण भारत का मौसम पूर्वानुमान और कहाँ होगी बारिश हमने जाना, कहाँ रहेगा मौसम शुष्क। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना बिल्कुल ना भूले ताकि सभी लोग जान सके आज का यानी कि 17 नवंबर का संपूर्ण भारत का मौसम पूर्वानुमान। और जिन स्थानों का वर्णन नहीं है वहाँ जैसा मौसम 24 घंटे पूर्व था वैसा ही मौसम रहेगा। और अपने यहाँ के स्थान का मौसम जानने के लिए हमें कमेंट करें तो हम आपको आपके यहाँ के स्थान के बारे में बताएंगे। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते इंडिया।